दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे न्यू रैम्बो रॉकी टेक चैनल में। यह आईकॉन का टावर स्पीकर है। इसमें देखिए, इसका दोस्तों ना बफर बज रहा है। छोटे स्पीकरों में बहुत कम आवाज़ आ रही है। ये दोनों इसके छोटे स्पीकर हैं ट्विटर वाले, और साइड में इसका बेस लगा है 10 इंची का। आइए दोस्तों, इसको रिपेयर करते हैं। जुड़े रहिए मेरे साथ। इसको ठीक करने के लिए दोस्तों हम इसको साइड से ये इसके वॉल्यूम खोलेंगे। ये देखिए दोस्तों, इसके ये 6 स्क्रू को खोलकर इसके ये तीनों वॉल्यूम चेंज करेंगे दोस्तों। इसको खोलने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके से बाहर निकल जाएगा। इस तरीके से बाहर निकलने के बाद दोस्तों ये इस तरीके के वॉल्यूम लगे पड़े हैं दोस्तों। इन वॉल्यूमों को चेंज करना है दोस्तों। ठीक है, ये दोस्तों इनको चेंज करके देखते हैं। ये दोस्तों ये तीनों वॉल्यूम हम चेंज कर लेंगे। उसके बाद इसको चला के देखेंगे। पहले दोस्तों इसकी नोबों को निकाल लेंगे। ग्लास से पेचकस की सहायता से इनको पकड़ के खींच लेंगे आप। अगर हाथों से निकल जाए तो हाथों से निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से। और ये दोस्तों ग्लास की सहायता से हाथ से निकाल लेंगे इसको ऐसे। ये दोस्तों नोच प्लास की सहायता से इसके स्क्रू को खोल लेंगे। तीनों के स्क्रू खोलने के बाद दोस्तों इस वॉल्यूम हमारे निकल जाएंगे। ऐसे करके फिर इसको आप हाथों से घुमाकर आराम से निकाल सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने तीनों वॉल्यूम खोल लिए। इसकी जगह अब हम ये वाले वॉल्यूम लगाएंगे दोस्तों। ये देखिए हमारे 100K के वॉल्यूम है। ये देखिए दोस्तों, इसको अब हम कस लेंगे। पहले कसने के बाद जिस तरीके से कनेक्शन इन वाले वॉल्यूमों के हुए हैं दोस्तों, इन वॉल्यूमों को सेम ऐसे ही कनेक्शन हमें इन नए वॉल्यूमों में कर लेने हैं। ये देखिए हमने इसमें वॉल्यूम कस लिए हैं। इसके बाद हम इसमें तारों की सोल्डिंग करेंगे। इन तारों की सोल्डिंग आपको इस तरीके से जैसे ये पहले लगे हुए थे उसी तरीके से हूबहू कर लेनी है। देखिए दोस्तों, ये उस तरीके से सेम टू सेम आपको सोल्डिंग कर लेनी है। ये देखिए दोस्तों, हमने हूबहू वॉल्यूम जिस तरीके से खोले थे उस तरीके से लगा लिए इसके कनेक्शन। ये देखिए दोस्तों, अब इसको चला कर देखते हैं कि हमारा सेट सही से काम कर रहा है या नहीं। इसको इस तरीके से कस लेंगे। अब इसको चला के देखते हैं। FM Tender. ये देखिए दोस्तों, अब हमारा टावर आईकॉन का एकदम सही से काम करने लगा। ये देखिए आवाज़ खोलने पर। ये देखिए दोस्तों, हमारा टावर सही से काम करने लगा। इसका वॉल्यूम और बेस भी बजने लगा है। मेरा चैनल आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें। कमेंट्स करके बताएं मेरी वीडियो कैसी लगी। दोस्तों, मेरा चैनल अगर ग्रोथ करता हुआ देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।